रमजान को रमजान क्यों कहते हैं? अल्लाह ने 11 महीनों के नाम अरबों से रखवाए और रोजे के महीने का नाम खुद रखा कुरान में, शहरु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरआन। मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, जुमादुल ऊला, जुमादुल सानी, रजब, शाबान, शव्वाल, ज़ुल्क़ाइदा, ज़ुल्हज, ये अरबों ने नाम रखा और रमजान पहले से रखा जा चुका था।